Hello everyone, and I am very happy to have with me Dr. Jitendra Chauhan today with us, and he's done very, very well in the November AIIMS postgraduate entrance exams. He secured a rank 12. That's amazing, Jitendra. And aapne bahut bahut acha kiya hai. How do you feel? Kaisa lag raha hai? I'm feeling very good. Acha lag raha hai, matlab ek apex institute mein jaane ka and rank 12 expect nahi kiya tha kabhi. That's great. Wonderful. Jitendra, you've been a student with DAMS for quite some time. Yeah. He joined us in the foundation years, and abhi TND kiya hai aapne? I joined my foundation batch in third year. Okay. And then I joined TND. Okay. And after that, meri rank itni achhi nahi aayi thi November mein. Okay. In November 2016. Then I thought I got 222 okay. rank in November AIIMS. So मुझे लगा कि I have a potential. So I can try. Then I gave my AIIMS. Mm-hmm. There I got 205 okay. rank. तो मुझे लगा ठीक है अभी आधी preparation है और आगे चल सकते हैं. That's great. तो मैंने फिर ये वाला November AIIMS दिया and then I got 12. I think what I learned is कि आपको हार नहीं माननी चाहिए. आप जो कर सकते हैं मतलब just keep on trying. If you have a potential and you know it, then just give it another chance. You will come. Aapki mehnat kabhi bekar nahi jayegi. That's wonderful. I think he's a warrior and he's being very, very true. So, ek sabse pehle jo hume Jitendra se seekhna hai, wo hai persistence, hai na? He could see that he can do it. So, wo hamesha positive the and he's consistently improved himself and finally he has landed up with rank 12. It's really something to be proud of. Hume bahut khushi hai and I'm Thank sure aapke parents ko bhi aap pe bahut garv hoga and they'll be very, very happy to you know see you here as you said in the Apex Institute. Bahut achhe. Jitendra, क्योंकि आपने सिर्फ DAMS ही DAMS किया है आप ये बहुत बता रहे थे joined DAMS मुझे लगा कि मतलब DAMS का वैसे ऑलरेडी मतलब नाम है एंड आई गॉट एक्सपीरियंस फ्रॉम माई थर्ड ईयर फाउंडेशन बैच तो मुझे लगा कि TND ज्वाइन करना है तो DAMS ही करना है आई हैव नोट्स फ्रॉम DAMS और अगर मैं किसी और इंस्टीट्यूट में चला जाऊँगा तो इट विल बी लाइक हॉपिंग ऑन हॉर्सेज लाइक इन वन एंड देन ऑन द अदर राइट I think it stick to one institute and I think DAMS is the best for me. That's great. Wonderful. So, now you tell our children who are listening, how important was doing the foundation course? You said you started in the third year yeah. itself. So, what was the difference in your preparation? Mein? Foundation course is essential because it creates your base. Mm-hmm. You will get your third year and the final year, which are very important and they make a very big chunk of your preparation. Mm-hmm. So, mera base strong ho gaya and phir uske baad when I joined the TND and I got DAMS notes from my batchmates. Mm-hmm. So, then I prepared and I think DAMS notes are the, matlab, usse mera kaafi zyada achha preparation hua. Okay. And then the TNDs, pehle I joined the TND in my internship. Okay. And I left in between because of some reasons. Okay. तो मैं क्या करता था कि मतलब हर बार जैसे आज मतलब TND का क्लास हुई तो मैं अगले दिन उसी दिन या तो फिर नेक्स्ट डे इससे ज़्यादा नहीं यू विल फॉरगेट अगर इफ यू टेक मतलब मच टाइम सो विद इन 24 आवर्स जैसा कि टीचर्स बताते थे कि मतलब आपको 24 घंटे के अंदर या फिर या तो अभी जाके कर लो या फिर अगले दिन डेफिनेटली करो वरना आप भूल जाओगे वो मेमोरी चली जाएगी तो आपको जाके मतलब तैयार मतलब वो पढ़ना है रिवाइज करना है okay. मैं वो करता था और फिर उसके बाद मैं आगे वाले की तैयारी करता था वंडरफुल और आपको लगा कि TND का पैटर्न फॉलो करते करते आपकी तैयारी अपने आप ही होती जा रही थी आई थिंक यस फर्स्ट ऑफ ऑल मतलब TND के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल वी बी प्रिपेयर कि मतलब वी हैव 6 और 7 डेज टू फॉर अ मतलब सब्जेक्ट देन वी प्रिपेयर फॉर दैट एंड ऑन दैट डे आई थिंक मोस्ट ऑफ द थिंग्स गॉट कवर्ड बाय द टीचर्स आल्सो वो सब कुछ बता देते हैं मतलब जल्दी जल्दी में थोड़ा सा मतलब दे आर वेरी फास्ट ऑब्वियसली विद इन 8 आवर्स दे मेक अस कवर मतलब द एंटायर सब्जेक्ट एंड वी गेट टू नो कि क्या है जरूरी है और क्या क्या हम छोड़ सकते हैं जो पूछा Great. जाता है एग्जैक्टली एंड इन द इन बिटवीन दे आल्सो टेल अस द पैटर्न ऑफ द एग्जाम और कैसे वी कैन टैकल इट सो इट वाज मतलब गुड फॉर मी
That's great. Acha, and Jitender, also, can you tell us that you were a part of the DAMS exclusive club, and do yes, you think ma'am. Was it useful for you? I think the best DAMS has come up with the DAMS club, because mm-hmm. at one place you have all the faculties, yes. all the members of the DAMS club. And if I'm not wrong, I can say we are a family there, right? Yeah. And it's wonderful to see how students as well as teachers just take care of each other, despite the fact that we are all competing for the same exams, hai na? It's like a family, actually. And I've made very few friends from the DAMS club. They are. I know. And when he had put his rank on the club, you know, more than the teachers, the students were happy for him, and they were all congratulating him on his rank, and they were so happy for you, right? They are so happy for me. DAMS club ka fayda ye hai ki matlab you get to matlab you can jaise TND mein kuch hai jo chhoot gaya. Haan ji. Then the faculty puts some small notes or. Sometimes जैसे दीक्षा मैम, I think she is best at her field, और वो जो thread बनाती हैं, मतलब जो pathology की वो slides और वो सब बनाती हैं, right? This is the best thing I have seen in pathology. Yes, because path is so much visual that you know आप वो simplify करके अगर students को दो तो बहुत retention ज़्यादा रहता है. एक ही जगह पे मतलब they put the image and then the important things, important notes about that particular image. Right. So, sab kuch ek saath kam, matlab, revise ho jata hai. And mm-hmm. I used to, when I get up in the morning, and to main wo revise karta tha. Main just aise, matlab, swipe karta tha, dekhta tha ki kaun si wali image hai. Haan, theek hai, ye dekh liya, ye dekh liya. That's great. Jaldi jaldi revise ho jata hai. To aap apne aap ko assess bhi karte the usse aur updated bhi rakhte the. Yes, ma'am, I used to give GTs in the DAMS. वहाँ पे मेरा इनिशियली जब मैंने पहला दिया था आई गॉट अराउंड आई थिंक 6000 रैंक आई थी मेरी ओके और मुझे लगा कि अभी मैं प्रिपेयर्ड नहीं हूँ मुझे फिर सो ग्रेट अब हम क्योंकि जीटी की बात कर रहे हैं कि आप स्टूडेंट्स को बताओगे कि फिर ग्रेजुअली क्या आपका स्कोर इम्प्रूव हो रहा था जीटी और क्या जीटी देना इम्पोर्टेंट है यस मैम इट्स वेरी इम्पोर्टेंट बिकॉज इन जीटी यू कम अप विद डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस अ मिक्स्ड बैग राइट बैग और उससे मतलब आपको पता चलता है कि क्या आपको आता है क्या नहीं आता देन यू गेट अ रैंक और आपको पता चलता है वेयर डू यू स्टैंड आई थिंक किसी इंस्टीट्यूट का ज्वाइन करने का सबसे ज़्यादा अच्छा फायदा यही है कि एक कंपेरेटिव एनवायरनमेंट मिलता है Exactly. You can compare yourself and then you Which can is very important because eventually the exams are also competitive. Yeah, where are you standing? Yes. So, DAMS में तो obviously इतने सारे members हैं जिन्होंने join किया हुआ है तो वेर मतलब जो आपकी रैंक आते हैं इट एक्चुअली शोज कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं राइट दैट्स राइट और आप जीटी वीडियोस सुनते थे जितेंद्र जीटी वीडियोस एक दो बस मतलब इट टेक्स टाइम तो वो नहीं मगर जो मैं सॉल्यूशंस था सब सारे के सारे सॉल्यूशंस देखते थे सॉल्यूशंस सारे देखते थे वंडरफुल एंड डीवीटी अटेंड किया था जितेंद्र सो वाज इट यूजफुल फॉर यू वेरी यूजफुल एक्चुअली मैंने मतलब लास्ट में रेडियो जो है मैं कुछ एक्चुअली ऐसा नहीं है कि आप मतलब कोई पर्टिकुलर एग्जाम है और आपका सारा प्रिपरेशन हो जाएगा कुछ ना कुछ तो रहेगा ही रहेगा बिल्कुल बिकॉज मेडिसिन इज वेरी वास्ट हाँ तो उसमें था कि मैम मेरा मेरी डर्मा ना मतलब मैं भूल चुका था अच्छा बिल्कुल तो फिर उसके बाद ना जो सौरभ बिंदल सर के डीवीडी की स्लाइड्स थी मैंने देखी मतलब मुझे विद इन 2 आवर्स मैंने मेजर चंक जो डर्मा का है रिवाइज कर लिया था हां आई थिंक दैट इज डेफिनेटली वन ऑफ द बेनिफिट्स ऑफ डीवीटी दैट यू कैन रिवाइज द एंटायर सब्जेक्ट इन अ वेरी शॉर्ट टाइम फ्रेम एंड इन फैक्ट अभी भी ये बच्चे आपसे जानना भी चाहेंगे बिकॉज देयर इज लाइक 40-45 टाइम डेज नाउ फॉर नीट तो यू नो डू यू थिंक द डीवीटी इज अ गुड मटेरियल टू रिवाइज इन दिस टाइम एंड इज इट हाई यील्डिंग यस मैम एक्चुअली एग्जाम से कुछ दिन पहले अभी मतलब आपको एक रीडिंग तो देना ही पड़ेगा ठीक है कि अगर आप एग्जाम से एक दिन पहले सब कुछ नया नया पढ़ रहे हो आपको याद तो बिल्कुल नहीं रहने वाला है तो मतलब अभी एक रीडिंग डीवीटी को दे देना चाहिए और इन दी एंड व्हेन अगर आपने पूरा कंप्लीट कर लिया आपके हिसाब से तो उस वक्त आप दोबारा उसको एक बार देख लो और विजुअल्स अब तो विजुअल्स का ही जमाना है एएमसी इज अबाउट ऑल अबाउट विजुअल्स तो वो जरूरी हो जाता है और मतलब काफ़ी लोगों ने मेरे से मतलब पूछा कि मतलब किस तरीके से मैं मतलब तैयारी करूँ तो आई हैव कम अप विद दिस प्लान दैट इज व्हाट सो आई थिंक यू शुड लिसन आउट टू हिम आदित्य के बोलो कि तो देयर इज अ आई थिंक मतलब मेरे लिए काम किया आपके लिए शायद करे तो एक्चुअली मतलब यू शुड डिवाइड योर डे इन 3 पार्ट्स
फर्स्ट पार्ट जहाँ पे आप मतलब आपका दिन का काफ़ी ज़्यादा टाइम, आई थिंक 6 से 8 घंटे आप मतलब एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को देते हो जो आपका नहीं हुआ है, तो आप थ्योरी कह रहे हैं उस टाइम में पढ़ी जाए, नोट्स, ठीक है, नोट्स पढ़े जाए। अगर मैं एम्फसाइज करूंगा किसी पे तो आई थिंक नोट्स नोट्स नोट्स, ओके ओके, क्योंकि आपको लास्ट में जब आप मतलब वो रिवीजन एग्जाम दे रहे होते हो आपको कुछ याद नहीं आता, आपने कौन सा क्वेश्चन किया, इतने सारे क्वेश्चन किया, कुछ याद नहीं आएगा, बिल्कुल, आपको सिर्फ नोट्स याद आएंगे, तो नोट्स ज़रूरी हैं, तो नोट्स को अच्छे से पढ़ना चाहिए। और बाकी फिर उसके बाद जैसे 6 से 8 घंटा हमने कोई पर्टिकुलर मेजर सब्जेक्ट जो हमारा नहीं हुआ और हम किसी सब्जेक्ट में वीक हैं तो हमने दे दिया, फिर उसके बाद 2 से 4 घंटे वी डू क्वेश्चंस रैपिड फायर, ओके, अब एग्जाम टाइम में टाइम ही नहीं है डिस्कशन पढ़ने मतलब उसका सॉल्यूशन पढ़ने का, है ना, आपके नोट्स से जितना हो गया, अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन है जो नया है आप उसका सॉल्यूशन देख सकते हो, बाकी सारे अगर नोट्स से है जस्ट आगे बढ़ते जाओ, राइट, कॉन्फिडेंस ज़्यादा ज़रूरी है, बिल्कुल बिल्कुल, फिर लास्ट में अगर आपको लगता है कि हाँ अब मेरे पास 2 या 4 घंटे बचे हुए हैं तो आपने जो पीछे का पढ़ा हुआ था वो आप फिर दोबारा उसको रिवाइज करने बैठे, क्योंकि अगर आपने अभी पढ़ा जो मेरे साथ एम्स में हुआ एक्चुअली, जो मेरी गलती थी कि मैंने PSM पहले पढ़ लिया था, मैंने ऑर्थो पहले पढ़ लिया था और फिर उसके बाद जब एम्स आया मुझे लगा यार PSM नहीं आता ऑर्थो नहीं आता, तो मतलब फिर मुझे लगा कि अब मतलब फिर मैंने उस वक्त रिवाइज़ किया था थोड़ा बहुत, तो आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट प्लान कि आप जो कर रहे हैं वो भी करें, क्वेश्चंस भी थोड़ा बहुत करते रहें और क्वेश्चंस कम भी चलेगा मगर नोट्स आपको पता होना चाहिए। सो आई थिंक ही हैज कम अप विद अ ब्रिलियंट प्लान एंड इट हैज वर्क्ड फॉर हिम एंड आई थिंक इट विल वर्क फॉर मोस्ट ऑफ अस, यू नो, ही इज सेइंग डिवाइड योर डे इनटू 3 पार्ट्स, द फर्स्ट पार्ट व्हेन यू आर फ्रेश एंड यू गेट अप यू डू योर नोट्स इंटेंसिवली फॉर 6 to 8 hours, आई थिंक व्हाटएवर टाइम योर सैचुरेशन लिमिट इज, कि वो कितना दे सकते हैं आप, और वो कह रहे हैं जब आप सैचुरेट हो जाएं देन यू कैन स्विच ओवर टू MCQs इन अ रैपिड फायर वे एंड देन अगेन गो बैक टू नोट्स, राइट, सो आई थिंक दैट्स अ भूले ना, बिल्कुल, सो रिवीजन, सो ही सेज दैट रिवीजन वाज अ पार्ट ऑफ हिज स्टडी स्ट्रेटजी राइट फ्रॉम बिगनिंग, सो ही यूज्ड टू स्पेंड सम आवर्स ऑफ द डे टू रिवाइज समथिंग ओल्डर एज वेल व्हिच इज ब्रिलियंट एंड आई थिंक दैट्स अ वेरी गुड प्लान एंड यस आई डेफिनेटली नो डाउट इट हैज वर्क्ड फॉर यू, इट इज नॉट टोटली माय प्लान, मतलब पूरे टाइम TND में यही इम्फेसिस होता था कि आपको रिवाइज करना ही करना है, मतलब आप भूल जाओगे वरना, राइट, और एक सूर्य सर ने एक मतलब सूर्य कुमार सर सूर्य कुमार सर ने एक मतलब बोला था कि अगर आपको कुछ लगता है कि आप भूल जाओगे और वो बहुत ज़्यादा मतलब एग्जाम में लगता है कि आएगा ही आएगा, जस्ट मेक सम नोट्स और स्टिक इट टू योर वॉल और जस्ट मतलब लटका दो ऐसे दीवार से और व्हेनेवर यू आर मतलब आप उठे आपने रिवाइज किया और फिर उसके बाद अगले दिन मतलब फिर एक ये रहता है कि आप उसको तो नहीं भूलोगे, एग्जैक्टली, वेरी गुड, सो यस आई थिंक टू ब्रेक थिंग्स इनटू स्मॉल थिंग्स एंड देन टू आइडेंटिफाई दैट ये मुझे नहीं आता है या दिस इज समथिंग वॉलेटाइल फॉर मी एंड टू डू इट रिपीटेडली is going to work, that's great, and because you've done so well Jitender, as I just mentioned he's ranked 12 in AIIMS which is the apex institute that all of us want to go, they would want to know Jitender ki kuch about the exam as well, so how many questions did you attempt? Ma'am maine 193 questions attempt kiye the aur galti har kisi se hoti hai, mere se bhi hui mujhe bilkul, maloom hai, bilkul bilkul, magar aapko ye samajh ke chalna chahiye ki first of all your aim is to get a rank, इट्स नॉट द रैंक 1, 2 और 3, जितना आपको लगता है कि हाँ मुझे इसे सीट मिलने वाली है, exactly. ना, तो आप मिस्टेक्स कम करो, तो जिसके बारे में आइडिया ही नहीं है और अब तो मतलब नीट भी हो गया जिसमें नेगेटिव मार्किंग आ गई, बिल्कुल, ऑल्दो एम्स से कम है, एम्स में 1/3 है, नीट में 1/4 है, बट इट विल अफेक्ट योर रिजल्ट, तो नहीं तभी मैंने पूछा कि हाउ मेनी क्वेश्चंस बिकॉज़ अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स थिंक कि अटेम्प्टिंग लेस वुड हेल्प देम यू नो बिकॉज़ दैट वुड लीड टू लेस नेगेटिव्स एंड आई टोल्ड दैट इन द प्रीवियस इंटरव्यू एज वेल वी हैव टॉक्ड टू ऑलमोस्ट एवरी टॉपर दिस टाइम एंड नोबडी हैज अटेम्प्टेड लेस देन 190 MCQs दे ऑल अटेम्प्टेड 190 प्लस MCQs लाइक मैम अगर किसी ने 170 अटेम्प्ट किया चलो मान लेते हैं ठीक है Nobody is sure कि मेरे 170 ठीक ही है। बिल्कुल, exactly। तो अगर आप 193 मार्क मतलब 190 ऐसा नहीं है ये एक एक्चुअली में तुम्हें आपको 190 ही करना है वो तो आप ही डिसाइड कर सकते हैं मगर 193 में आपको फिर ये रहेगा कि आपने इतने ज्यादा मार्क किए तो उसमें गलत है वो भी मतलब कैंसल आउट तो हो ही जाएंगे बिल्कुल आपका सही होने के चांसेस भी ज्यादा मतलब
तो वो आपका कॉल होता है कि आप कितना कर सकते हैं, राइट, बट यू कांट बी टू डिफेंसिव एंड अटेम्प्ट वेरी लेस नंबर ऑफ इंस्टिट्यूट्स. अगर 170 किया और उसमें आपने जितना किया उसमें 40 या कुछ आपके क्वेश्चंस गलत हो गए तो आपका स्कोर पीछे चला गया, कम अटेम्प्ट किया था और कम. हाँ, मगर ये है कि ऐसा नहीं है कि 190 करने से सबका रैंक आता है, इट हैज टू बी करेक्ट एज वेल. बिल्कुल, इट्स योर जजमेंट कॉल. बिल्कुल बिल्कुल, दैट्स ग्रेट. सो दैट इज व्हाट आई वांटेड टू नो. एंड अभी आई थिंक द जूनियर्स और एनीबडी एल्स हूज प्रिपेयरिंग वुड आल्सो वांट टू नो फ्रॉम यू कि आप कुछ ऐसा बताइए कि लास्ट वन मंथ में व्हाट शुड वी डू बिफोर एनी एग्जाम, वेदर इट इज एम्स और पीजीआई और नीट इज कमिंग अप इन अदर 45 डेज, राइट? सो व्हाट शुड दे डू इन दिस वन मंथ सो दैट यू नो दे आर एबल टू परफॉर्म वेल? या आपने क्या किया? अगेन नोट्स. अगेन नोट्स, ओके. वो तो बहुत जरूरी है. हाँ जी, क्योंकि याद वही आने वाला है. और अलग अलग मतलब जैसे कुछ होते हैं कि अच्छा आप कौन सी वाली नोट मतलब कौन से वाले टेक्स्ट बुक या कौन से वाली गाइड बुक को आप रेफर कर रहे हैं, ठीक है, और उस वक्त आपने वो नहीं करी होती तो फिर उसके बाद आप वो वाली नोट गाइड बुक खरीद लाते हैं. और किसी चीज को नया पढ़ना वो आपका टाइम ज्यादा ले रहा होता है. बिल्कुल, एग्जाम से दैट्स व्हाट ही इज सेइंग, बिफोर द वन मंथ बिफोर एग्जाम्स वी शुड नॉट बी डूइंग एनीथिंग न्यू, राइट? वी शुड बी रिवाइजिंग व्हाट यू हैव सो फार, एंड नोट्स इज व्हाट ही सेड इज प्राइमरली फोकस शुड बी. और व्हाट अबाउट क्वेश्चन प्रैक्टिस इन दिस वन मंथ? क्वेश्चन प्रैक्टिस में मैम एक्चुअली मतलब आप मतलब जब आपको जो चीज आती है उसको प्रैक्टिस करने का कोई फायदा नहीं है. बिल्कुल, तो हर किसी ने मतलब जैसे टीएनडी में मैं क्या करता था कि क्वेश्चंस आते थे मतलब ये वाला क्वेश्चन मेरा गलत हो गया. हाँ जी. तो मैं उसको पहले से हाईलाइट उसी वक्त हाईलाइट कर लेता था. तो अगर मैं अब रिवाइज करने वाला हूँ तो मुझे जो मैंने किया हुआ है वो देयर आर हायर चांसेस कि मेरा सही ही होगा, क्योंकि उस वक्त भी मेरे को आता था. Exactly. मेरा कॉन्सेप्ट बन चुका है. तो अब मैं जो चीज़ नई है जो जिस मैं गलती करके आया था, अगेन देयर आर चांसेस, क्योंकि एक बार में मुझे नहीं होगा वो वाली चीज़ जो मुझे आती थी शायद आएगी, ठीक है, मगर जो नहीं आती है वो वाला चीज मैं वो वाली चीज मैं रिवाइज कर सकता हूँ. तो मैं वो वाले क्वेश्चंस रिवाइज करता था. सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आई थिंक दैट्स व्हाट द फैकल्टी हैज आल्सो बीन टेलिंग टाइम एंड अगेन, दैट व्हेन यू आर प्रैक्टिसिंग क्वेश्चंस टुवर्ड्स द एंड इट शुड बी द थिंग्स दैट यू हैव डन रॉन्ग. यू कांट रियली स्टार्ट फ्रॉम एवरी एमसीक्यू एंड यू नो डू थाउजेंड्स ऑफ एमसीक्यूज एंड वेस्ट योर टाइम. यू हैव टू फाइंड आउट व्हाट यू आर वीक एट और व्हाट प्रोबेबली यू हैव मिस्ड ऑन अर्लियर एंड ओनली रिवाइज दोज थिंग्स एज फार एज एमसीक्यूज आर कंसर्न प्रायर टू द एग्जाम. राइट, परफेक्ट. एंड जितेंद्र आपने मॉक एग्जाम दिया था, एम्स मॉक दिया? हाँ, एम्स मॉक सीबीटी मैंने दिया था. एंड हाउ वाज योर एक्सपीरियंस? मेरी ना मतलब प्रिपरेशन उतनी नहीं थी, मगर क्या है कि मतलब पिछले मतलब एम्स वो पूरा मतलब ऐसे कंपाइलेशन था पहले के एग्जाम्स में क्या क्वेश्चन आए हुए हैं, और मतलब तो यू जस्ट हैव टू अप्लाई योर माइंड. ऐसे मतलब बोलना नहीं चाहूंगा, मगर ऑब्वियसली एट दैट टाइम आपका क्या प्रेजेंस ऑफ माइंड है वो बिल्कुल इट डज मेक अ डिफरेंस. दोस 3 आवर्स ऑफ द एग्जाम ये सोच के नहीं जाना कि मुझे कुछ आता नहीं है, ठीक है, आपको जितना आपने पढ़ा आई थिंक इट इज सफिशिएंट. और जस्ट हैव कॉन्फिडेंस और उस वक्त जो क्वेश्चन है उस पर ध्यान दो कि और एक्चुअली मतलब व्हेन वी रूल आउट मतलब कुछ चीजें आपको आती नहीं है. बिल्कुल. तो उसमें रूल आउट करने वाला फंडा बहुत काम आता है कि ये वाला तो नहीं हो सकता. मतलब आई थिंक पहली क्लास थी सुमेर सर की जब उन्होंने रेडियोलॉजी का क्लास लिया था, और उन्होंने फिर बताया कि एक क्वेश्चन डिस्कस किया था तो उसमें 4 ऑप्शन थे, किसी को आइडिया नहीं था आंसर क्या है. और फिर धीरे धीरे उन्होंने बताया कि जब तुम्हें आंसर नहीं पता कि एक्चुअली पढ़ा ही नहीं है मगर बाकी चीजें तुमने 3 ऑप्शन पढ़े हैं कि हाँ इसका मुझे पता ही हो सकता है, तो देन जस्ट रूल आउट एंड यू विल कम मतलब 50-50 आंसर और द राइट आंसर, तो आप उसको भी कर सकते हैं. ग्रेट, सो दैट्स बीन हिज स्ट्रैटेजी, दैट इज वंडरफुल. अच्छा जितेंद्र, आप एनीबडी दैट यू वुड वांट टू नेम फ्रॉम डैम्स हुज सॉर्ट ऑफ मेड अ डिफरेंस? एंड मैं मतलब सभी का ही नाम लेना चाहूंगा. दैट इज वेरी स्वीट ऑफ यू. इट्स एवरीवनस मतलब एवरीबॉडीज कंट्रीब्यूशन व्हाटएवर आई एम टुडे. दैट्स वेरी वेरी हंबल ऑफ यू. थैंक यू सो मच. और मैम एक्चुअली मतलब सुमेर सर की जो मोटिवेशंस, और आप जब मतलब क्लास लेते थे तो मतलब 2 क्लास जो आपने हमारे साथ ऑप्स कायनी के लिए दोनों बार, एक एम्फेसिस इसी पे था कि एक आप बोलते हो कि बेटा एम्स एग्जाम जो होता है ना वो बेसिक है ना. बिल्कुल. आप इतना पढ़ के जाते हो कि आपको लगता है एम्स पता नहीं क्या पूछेगा. एग्जैक्टली. और बहुत सारे बच्चे ऐसा करते भी हैं जबकि चीज बहुत ही बेसिक पूछी जाती है. बिल्कुल बिल्कुल. मेरा जो पहला एक्सपीरियंस था एम्स के साथ,
एम्स एग्ज़ाम के साथ, तो उसमें यही था कि मतलब मेरी प्रिपरेशन इतनी नहीं थी. पहली बार जब मैंने दिया तो 222 रैंक आई और सब ऐसे कह रहे थे भाई तू क्या करके आया, जो भी है तूने, तू तो कह रहे नहीं पढ़ा था. और मतलब वो जो मेरा बेस बन चुका था, आई थिंक वही मेरा काम आया. मैंने नोट्स रिवाइज किए थे और मुझे मालूम है, और मुझे नोट्स से याद आ रहा था, तो मैंने जस्ट दिया. और उसके बाद मुझे लगा कि पोटेंशियल है और आई थिंक अगर मतलब नोट्स काम आए हैं तो आगे करना चाहिए. दैट्स ग्रेट. सो एनी लास्ट पीस ऑफ एडवाइस टू योर जूनियर्स हु आर लिसनिंग टू यू, बिकॉज दे रियली वांट टू डू, दे वांट टू नो व्हाट द टॉपर हैज डन. सो एवरीवन इज आस्किंग मी कि मतलब आई एम श्योर दे आर से, और सॉरी टू से मैं सभी को आंसर नहीं कर पा रहा हूँ. No, but that's the reason why this video is, right? So that you are able to reach out to people because they do want to hear it from you. The plan which I mentioned, said, कि जो वो तो रखो ही, मतलब तीन parts में पढ़ाई आपको ज़रूरी है ही. Questions भी ज़रूरी हैं, notes भी ज़रूरी हैं, और जो भूल मतलब जो कर चुके हो उसका revision बहुत ज़रूरी है, भूलना नहीं है उसको ना, तो वो तो करना ही है. Plus have confidence. Okay. बिल्कुल, मतलब ऐसे नहीं है कि यार मैं उस लेवल का नहीं हूँ. बिल्कुल, मतलब मैं हूँ. एक्चुअली मैं ऐसे ही कहता हूँ कि मैं मेरे अंदर कॉन्फिडेंस है मुझे कि मैं कर सकता हूँ, मगर ये नहीं कहता कि मतलब मैं ही कर सकता हूँ. ये तो मेहनत करनी पड़ेगी. मेहनत करनी पड़ेगी और हार मत मानो, बिल्कुल नहीं. किसी ने मतलब कुछ लोगों ने मतलब अपना रैंक पोस्ट किया कि मैम मेरी रैंक पहले 500 आई थी, इस बार 2300 आई है. और मैं यही कहना चाहूँगा, एवरी एग्ज़ाम इज़ डिफरेंट, एवरी टाइम इज़ डिफरेंट. आप आज क्या कर रहे हो, अब उसके बाद अगर मैं पहली बार में ही 222 पे रुक जाता तो शायद आज तो यहाँ तक नहीं पहुँच पाते. आई थिंक अ वंडरफुल लाइफ लेसन फ्रॉम जितेंद्र. ही इज़ बीन अ वेरी वेरी हार्ड वर्किंग स्टूडेंट एंड ही इज़ परसिस्टेड एंड समहाउ डीप डाउन हिमसेल्फ ही हैड द फेथ दैट ही कैन डू इट, ही जस्ट हैज़ टू वर्क फॉर इट. आई थिंक ईच वन ऑफ अस शुड हैव दैट. You know, and as he says, anybody can do it. So be positive and, you know, don't feel defeated and just keep going. Thank you so much, Jitender. I think aapka interview bachchon ke liye bahut bahut acha rahega. They would listen to you. I think it's a very, very interview from the bottom of your heart, and your juniors will definitely benefit from it. So thank you so much from entire DAMS family, and we wish you all the very best for your post-graduation. Thank you, ma'am. Yeah.